और दोस्तों आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। आपको खांसी होती रहती है, छाती में पूरा कफ भरा रहता है, छाती से बलगम भी निकलता रहता है, छाती में पूरी घरघराहट होती रहती है, पूरा छाती जाम रहता है कफ से। इसे होम्योपैथी में कहते हैं रैटलिंग साउंड फ्रॉम द चेस्ट आता रहता है। तो इसके लिए होम्योपैथी में एक बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है एंटिम टार्ट। एंटिम टार्ट 30 आप दो बूंद दिन में 3 टाइम इस्तेमाल करेंगे अपनी जबान पर। इसे आप कम से कम महीने भर इस्तेमाल करें। देखिए आपका कफ जो है पतला होकर बाहर भी निकल रहा है, आपकी जो छाती में घबराहट थी वो भी कम हो रही, तो आप इसको कंटिन्यू करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आएंगे, आराम पड़ जाएगा।